हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल सुपर करियर पॉइंट। करियर पॉइंट में आपका स्वागत है फ्रेंड्स। इस चैनल पे आपको ऑनलाइन टीचिंग की फैसिलिटी साथ ही बैंक, एसएससी, रेलवे की पूरी तैयारी आपको करवाई जाएगी फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, इस चैनल पे मैं ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमेशा लाता रहता हूं जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो बैंक, एसएससी, रेलवे, चाहे एनी कॉम्पिटेटिव एग्जाम, जो भी कोई एग्जाम हो, उस सारे एग्जाम में यही सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, इस चैनल पर मैं बहुत जल्दी मैथ और रीजनिंग का क्लास लाने वाला हूँ, तो इसके लिए बस आप लोग की सपोर्ट की जरूरत है फ्रेंड्स। तो आप लोग सपोर्ट कीजिए, लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कीजिए फ्रेंड्स। तो मैं बहुत जल्द ही इस चैनल पर मैथ और रीजनिंग का क्लास लाऊंगा फ्रेंड। तो फिलहाल अभी मैं लाया हूँ ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साइंस का जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। वेरी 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 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड। तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखते रहे। तो फ्रेंड्स, ये रहा मेरा आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये बायोलॉजी के क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो चलिए एक एक करके डिस्कस करते हैं। तो फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन है मेरा, फादर ऑफ टैक्सोनॉमी, वर्गीकृत जन्मदाता किसे कहा जाता है फ्रेंड्स? इसको कैरोलस लिनियस को कहा जाता है फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है मेरा कि जीव द्रव में कितना प्रतिशत जल का भाग्य होता है फ्रेंड्स? जीव द्रव में 80% जल का भाग्य होता है। अगला मेरा कि कोशिका भित्ति किस में पाया जाता है फ्रेंड्स? कोशिका भित्ति केवल पादप कोशिका में पाया जाता है फ्रेंड्स। और अगला क्वेश्चन है मेरा कि चुकंदर में कौन सा लवक पाया जाता है फ्रेंड्स? चुकंदर में विटामिन लवक पाया जाता है फ्रेंड्स। अब यहाँ से एक क्वेश्चन और है कि टमाटर में कौन सा लवक पाया जाता है फ्रेंड्स? टमाटर में लाइकोपिन लवक पाया जाता है फ्रेंड्स। और अगला क्वेश्चन है मेरा कि मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है फ्रेंड्स? मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या 23 जोड़ा यानी 46 गो संख्या होती है फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है मेरा, प्रोटीन की फैक्ट्री किसे कहा जाता है फ्रेंड्स? प्रोटीन की फैक्ट्री राइबोसोम को कहा जाता है फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है मेरा कि फादर ऑफ जेनेटिक, अनुवांशिकता का पिता किसे कहा जाता है फ्रेंड्स? फादर ऑफ जेनेटिक ग्रेगर जोहान मेंडल को कहा जाता है फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है, अनुवांशिकी संबंधित प्रयोग के लिए मेंडल ने किस पौधे का चुनाव किया था फ्रेंड्स? तो ये मटर का पौधे का चुनाव किया था फ्रेंड्स। और अगला क्वेश्चन है मेरा कि बैक्टीरिया जीवाणु की खोज कब और किसने की फ्रेंड्स? बैक्टीरिया जो है जीवाणु का इंग्लिश नाम है फ्रेंड्स। तो बैक्टीरिया जीवाणु की खोज कब और किसने की थी फ्रेंड्स? इसका खोज 1683 ईस्वी में ल्यूवेन हॉक ने की थी फ्रेंड्स। और अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, जीवाणु विज्ञान का पिता किसे कहा जाता है फ्रेंड्स? जीवाणु विज्ञान का पिता ल्यूवेन हॉक को कहा जाता है फ्रेंड्स। और चलिए अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। क्लोरोफिल प्रकाश में कौन सा रंग ग्रहण करता है फ्रेंड्स? क्लोरोफिल प्रकाश में बैंगनी, नीला तथा लाल रंग को ग्रहण करता है फ्रेंड्स। और अगला क्वेश्चन है मेरा कि पत्तियों द्वारा बनाए गए भोजन को पौधे के अन्य भाग तक पहुंचाना किसका कार्य है फ्रेंड्स? ये फ्लोएम का कार्य होता है फ्रेंड्स। और अगला क्वेश्चन है मेरा कि एकमात्र ऐसा हार्मोन जो गैस के रूप में पाया जाता है फ्रेंड्स? ये जो है एथिलीन एक ऐसा हार्मोन है जो गैस के रूप में पाया जाता है। और अगला क्वेश्चन है मेरा कि रक्त परिसरण की खोज कब और किसने की फ्रेंड्स? ये भी बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो रक्त परिसरण की खोज 1628 ईस्वी में विलियम हॉर्वे ने की थी फ्रेंड्स। और अगला क्वेश्चन है मेरा कि मानव हृदय का वजन कितना होता है फ्रेंड्स? मानव हृदय का वजन लगभग 300 ग्राम होता है फ्रेंड्स। अब चलिए अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। तो ये रहा क्वेश्चन फ्रेंड्स आप लोग के लिए। आप लोग इस क्वेश्चन को कमेंट सेक्शन के जरिए मुझे आंसर जरूर दें ताकि मुझे पता चले कि आप लोग की तैयारी कैसी चल रही है। तो ये रहा आप लोग का क्वेश्चन कि सूर्य के प्रकाश में कौन सा हार्मोन पाया जाता है फ्रेंड्स? ये रहा 4 ऑप्शन है, विटामिन ए, विटामिन बी, विटामिन सी और विटामिन डी। इनमें से जो भी आंसर है होगा वो आप मुझे कमेंट सेक्शन के जरिए जरूर बताएं। और फ्रेंड्स, इस चैनल पर आपको सभी सरकारी एग्जाम के लिए तैयारी करवाई जाएगी फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आप लोग इस चैनल पर बने रहें। और फ्रेंड्स, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 रेड कलर के बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन को भी जरूर ऑन कर लें, क्योंकि मैं आपके लिए इसी प्रकार का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाता रहता हूँ जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक्स, बाय।